हाय गाइस, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल मेडिसिन रिव्यू में। आज हम बात करने वाले हैं जीरो टैक्स एक्सपी सिरप के बारे में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं आपके सामने ये जीरो टैक्स एक्सपी का सिरप रखा हुआ है। सबसे पहले बता दें, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अंत तक देखें, जिससे आपको सिरप के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इसकी यूज के बारे में। तो फ्रेंड्स, जो है खांसी होना एक आम बात है। ये किसी भी उम्र में हो सकती है, चाहे वो बच्चा हो या बूढ़ा हो, ये सभी को समस्या हो सकती है। तो बता दें कि खांसी भी जो है दो प्रकार की होती है, एक बलगम वाली खांसी और एक सूखी खांसी। बलगम वाली खांसी में सफ़ेद और पीली रंग का जो है बलगम आता है, जिससे हमें गले में कुछ जो है अटकने जैसा मालूम होता है। तो ये जीरो टैक्स एक्सपी सिरप जो होता है, ये हमारी सूखी और बलगम वाली दोनों तरीकों की खांसी को बंद कर देता है। इसमें जो है लीवोसल्बुटामोल होता है, लीवोसल्बुटामोल होता है जो हमारी सूखी खांसी को रोकता है। यानी आपको किसी भी प्रकार की खांसी है तो आप इसे ले सकते हैं। और जो अम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg दिया होता है, ये 50 ml की पैक में आता है। ये मेरे पास जो 50 ml की पैक में, इसका जो 100 ml का भी पैक में आता है। और इसे जो है अरिस्टो फार्मा नाम की एक ब्रांडेड कंपनी बनाती है। देख सकते हैं आप, इसे अरिस्टो फार्मा नाम की एक ब्रांडेड कंपनी बनाती है। ये सिरप खांसी के साथ साथ आपके गले में भी आराम पहुंचाता है। इस सिरप को लेने, अगर आपको सांस लेने में प्रॉब्लम होती है तो ये उनमें लिए हमारे लिए बहुत ही लाभदायक होता है। तो फ्रेंड, अगर आपको सूखी खांसी है या बलगम वाली खांसी है या आपके गले में दिक्कत है या आपको सांस लेने में परेशानी होती है, तो आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें लीवोसल्बुटामोल सल्फेट, अम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड और गुयाफेन दिया होता है। तो फ्रेंड, अब बात आती है इसके डोज के बारे में। तो फ्रेंड्स, अगर कोई बच्चा जो 5 साल तक का है तो उसे आप 5-5 ml सुबह शाम दे सकते हैं। अगर 10 साल का है तो उसे 7.5 ml दे सकते हैं। अगर आप एडल्ट हैं तो 10-10 ml आप जो है सुबह शाम दे सकते हैं। अब बताएंगे इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड, इसके हमें जो साइड इफेक्ट जो है बहुत ही कम देखने को मिलते हैं, फिर भी इसके साइड इफेक्ट से बुखार, सिर दर्द, कब्ज जैसी समस्याएं को देखने को मिल सकती हैं। अगर अच्छी कोई आपको समस्या दिखे तो आप अपनी डॉक्टर की सलाह ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपके या पड़ोस में या घर में किसी बच्चे या बूढ़े को खांसी है तो आप उसे जीरो टैक्स एक्सपी पिलाएं और इसका रिजल्ट देखें। इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा जीरो टैक्स एक्सपी सिरप का रिव्यू। और अगर आप भी ऐसी ही मेडिसिन से जुड़ी वीडियो को देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। थैंक्स फ्रेंड।